हेलो गाइस, आज फातिमा हॉस्पिटल का काम है एसी सर्विस करना है। डेकिन का है, डेटन का एसी। कोयल क्लीन का उपयोग करने से कोयल के अंदर जितना भी डस्ट रहता है तो अच्छी तरह से निकल जाता है। अच्छी तरह से कोयल साफ़ हो गया है। फ्लोर को भी अच्छी तरह से क्लीन कर दिए हैं। देख सकते हैं अंदर का काम हम लोग का क्लियर हो गया है। भाईजान इंडोर को बैठा रहे हैं, अब आउटडोर की बारी। ज़्यादातर यहाँ पर डेकिन का ही एसी लगा हुआ है, तो आउटडोर को क्लीन कर दिए हैं अच्छी तरह से। वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब कर दें प्लीज़।